Assalamualaikum. Welcome to my channel Sidra Faisal World. Today we have the complete range on the Oriflame Love Nature products with the organic tea tree and the lime. So first we will be discussing about the Love Nature Purifying Gel Wash. क्या काम करता है? ये रिमूव करता है मेकअप को, इम्प्योरिटीज़ को एंड एक्सेसिव सीरम को। जो ट्री ऑयल और जो सैलिसिलिक का जो कम्बिनेशन है, ये रबड़ी बनाती जोड़ी वाला कम्बिनेशन है, और ये एक्चुअली क्या करता है, ये टारगेट करता है ब्लेमिशेस को। सो ये जो ऑर्गेनिक लाइम है, ये टोन करता है स्किन को और मैटिफाइड लुक देता है। इसके अंदर बायोडिग्रेडेबल फार्मूला है, ठीक है, जो फ्री है फ्रॉम अल्कोहल, सिलिकॉन एंड पैराबेन से, और ये डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड है इन द नॉन क्रिमिनोजेनिक है। ये इसकी वेबसाइट है, ठीक है, ये आप यहाँ पर देख सकते हैं। 125 ml की बॉटल में अवेलेबल है। 12 मंथ्स के अंदर आप इसको यूज़ कर सकते हैं वंस यू हैव ओपनड इट। सो ये ओरिफ्लेम प्रोडक्ट है, फ्रॉम स्वीडन है। पीछे इसकी वेबसाइट पे कोड भी मेंशन है। इफ़ यू वांट टू बाय इट, सो आई हैव मेंशन द कॉन्टैक्ट in the description box, so do contact. Thank you. Allah Hafiz.